कांच को ढक देना चाहिए था। गाड़ी जिसका है कांच को ढक देना चाहिए था तुरंत आके। हम नहीं गाड़ी चला, आप लोग जान बचा रहे हो, उसको बचाओ। फिर भी सब कुछ ला के ढक देना चाहिए था ना। अरे ना खराब ना हो जाए। अरे वो खराब होगा कोई दिक्कत नहीं है, कांच नहीं टूटना चाहिए। बोला भी दे नीचे आ जाओ, तुम आ जाओ। जैसी कैसे